बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका होस्ट नुमान अहमद और आप देख रहे हैं टेक टीवी। हर टाइम बोल रहा था मैं आपके पास आऊँगा, अभी तक क्यों नहीं आया? चलो मैं इधर बैठ कर इंतज़ार करता हूँ साईं का। अस्सलाम वालेकुम। साईं भाई किधर रह गए थे? मैं काफ़ी टाइम तक आपका इंतज़ार कर रहा था। जान भाई थोड़ा सा काम आ गया था, वो घर के लिए सौदा लाना था, मैं सौदा लाने चला गया था। अच्छा अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं। शान भाई आपने मुझे क्यों बुलाया था? साईं भाई आपसे कुछ मशवरा करना था। ये कहें। शान भाई एक मिनट। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे जब छींक आई तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बोला और शान भाई ने जवाब नहीं दिया। लगता है इनको नहीं पता, मैं इनको अभी बताता हूँ। साइम मेरे दोस्त, देखो ज़ीशान को बताने की ज़रूरत नहीं है। देखो वो तुम्हारा दोस्त है, मुझे ये पता है और तुम्हें पता है। देखो अगर तुम इसे बताओगे तो वो अपनी बेइज्जती महसूस करेगा, इसलिए तुम उसको नहीं बताना है, नहीं बताना है। तुम मेरी बात मानोगे? हा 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 हा। मैं शान भाई को ज़रूर बताना है और मुझे लग रहा है ये शैतान की वसवस से है। मैं शैतान को अभी सबक सिखाता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शान भाई जब मुझे छींक आई तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बोला, आपने जवाब क्यों नहीं दिया? किस चीज़ का जवाब? मुझे लगता है आपको पता नहीं है, लेकिन छींक का जवाब देना चाहिए। साईं वो कैसे? जान भाई जो छींकने वाला होगा वो पढ़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह, जो दूसरा इंसान सामने होगा ना वो बोलेगा यरहमुकल्लाह। इसलिए आपको भी पढ़ना चाहिए था यरहमुकल्लाह। जब आप यरहमुकल्लाह बोलेंगे तो उसके जवाब में मैं ये पढ़ूंगा, यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। चलो हम प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, यरहमुकल्लाह। यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। साईं भाई आपके बताने का बहुत बहुत शुक्रिया, इसके बाद मैं अमल करूँगा इस पर। शुक्रिया ईशान भाई। वेलकम। अस्सलाम नाज़रीन, आज की इस वीडियो का मैसेज है कि जब भी किसी को छींक आए तो वो पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह और सामने वाला शख्स यरहमुकल्लाह पढ़े। अगर औरत को छींक आए तो वो पढ़ेगी अल्हम्दुलिल्लाह और सामने सुनने वाला कहेगा यरहमुकिल्लाह। और मज़ीद तफसील अपने मौलाना साहब से पूछ लें। नाज़रीन अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।